सोनी के 43 इंच के टीवी में जिसका मॉडल नंबर है KDL-43W800F, इसमें फॉल्ट है पिक्सल डैमेज का। और उसके साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं एवी में पिक्चर क्लियर है लेकिन इसमें आवाज़ भी नहीं आ रही है। तो ये दो फॉल्ट है इसके अंदर। प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने के लिए कि क्या डिस्प्ले में फॉल्ट है या मदरबोर्ड में फॉल्ट है, देखने के लिए हमने मदरबोर्ड टेस्टर पे चेक कर रहे हैं। तो इसमें भी आप देख सकते हैं पिक्सल डैमेज दिख रहे हैं और इसमें आवाज़ नहीं आती। जैसे हम एवी इनपुट देते हैं तो उसमें भी आवाज़ नहीं आती है। तो यहाँ पर पिक्सल डैमेज का प्रॉब्लम हमें यहाँ मदरबोर्ड टेस्टर से भी दिख रहा है। तो इसका मतलब यहाँ हमारी जो प्रोसेसर या तो इसके सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम है। यहाँ पर हमने एवी इनपुट दिया है तो आप देख सकते हैं पिक्चर में क्लैरिटी में कोई फॉल्ट नहीं है, लेकिन इसमें जो पिक्सल डैमेज जो दिखता है वो यूट्यूब में भी दिखता है, लेकिन यूट्यूब की पिक्चर में कोई प्रॉब्लम नहीं, टेक्स्ट में प्रॉब्लम दिखता है। और सारे थंबनेल में भी प्रॉब्लम दिखती है, जो यूट्यूब का थंबनेल होता है वो सभी में भी प्रॉब्लम दिख रही है। अभी हम सैमसंग की नई आईसी में डेटा राइट करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोविज़न काउंटर नंबर लगा हुआ है, तो हम इसे क्लीन करने की कोशिश करेंगे। ओके, डेटा राइट करने से पहले हमें क्लीन करना होता है। तो यहाँ पर क्लीनिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गई है। रीडिंग डिवाइस हो रहा है, इसका मतलब अभी रीड हो रही है डिवाइस, लेकिन यहाँ पर क्या दिख रहे हैं, कई भैंस पानी। इस सैमसंग की आईसी, इसकी ओरिजिनल आईसी, इसको हमने अनटच रखा है और अभी हमने प्रोग्रामिंग दूसरी आईसी में की है, उसे हम लगा के चेक कर लेते हैं। इसमें प्रॉब्लम अभी भी एस इट इज रहा। पिक्चर कंप्लीट आती है, हम बता देते हैं आपको। अब देख सकते हैं एवी में पिक्चर एकदम क्लियर है, लेकिन इसमें आवाज़ भी नहीं आती, ये भी प्रॉब्लम है। साथ में हमने स्पीकर लगा रखा है, लेकिन आवाज़ की भी प्रॉब्लम है। तो इसकी पूरी रिकवरी देखेंगे हम कि क्या निकला इसमें, कि पिक्चर डिस्टॉर्शन आता है। यूट्यूब में भी यूट्यूब की पिक्चर जो है वो क्लियर आती है, लेकिन जो टेक्स्ट लिखे हुए और सिंबल्स होते हैं वो सभी कुछ अनटेक्स्टेड फॉर्मेट में आते हैं। इसका जो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हमने eMMC आईसी को राइट करके देख लिया। इसमें दूसरी आईसी हमने चेंज की है, ये सैमसंग की ही आईसी इसमें लगी थी और हमने दूसरी एक और आईसी में डेटा राइट करके देखा है। तो हमारे हिसाब से यहाँ पर डेटा का फॉल्ट नहीं है। वोल्टेज चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम अनुमान लगाएंगे कि क्या इसकी प्रोसेसर ख़राब है या कोई वोल्टेज से रिलेटेड समस्या है इसमें। सभी सप्लाई चेक कर लेते हैं। यहाँ पर 3.3 वोल्ट हम चेक कर रहे हैं इस समय पे, और वोल्टेज की रेंज में हमने मीटर को रख दिया है। यहाँ पर जो चेक कर रहे हैं ये 3.3 वोल्ट है, देख सकते हैं एकदम कंप्लीट है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम 1 वोल्ट चेक कर लेते हैं, जो कोर सप्लाई होती है एंड्रॉयड कोर सप्लाई। यहाँ पर 1 वोल्ट कंप्लीट है, मतलब इसकी भी कोई समस्या नहीं है। अभी हम यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई चेक कर रहे हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं दिखी अभी तक वोल्टेज में। और यहाँ पर हम 1.5 वोल्ट चेक कर रहे हैं, जो कि रैम में जाने वाली सप्लाई है। ये भी अगर जो कम ज़्यादा हो तो ये फॉल्ट आ सकता था, लेकिन ये भी फॉल्ट में नहीं है। eMMC आईसी में जाने वाले दोनों वोल्टेज 1.8 वोल्ट और 3.3, यहाँ पर आप देख सकते हैं 3.3 ओके है और 1.8 वोल्ट भी नॉर्मल है। हाँ, ट्यूनर की भी सप्लाई हम चेक करके बता देते हैं आपको। ट्यूनर की यहाँ पर सप्लाई 1.8 वोल्ट के करीब कंप्लीट है, तो सभी सप्लाई नॉर्मल है। फिर भी प्रॉब्लम इसमें जो बता रहा है ये पिक्चर में फ्लिकरिंग बता रहा है। जैसे कि हम मेनू बटन होम की दबाते हैं, देखो ये मैंने होम की दबाई, यहाँ पर टेक्सचर बिगड़े हुए हैं, तो ये फॉल्ट है। वोल्टेज में हमें कोई समस्या मिली नहीं। eMMC आईसी की प्रोग्रामिंग ऑलरेडी हमने कर ली है।
अब प्रोसेसर बचता है, तो प्रोसेसर हम चेक करेंगे क्या प्रोसेसर ओके है या ख़राब है। तो अभी हम हीट सिंक निकाल लेते हैं और यहाँ पर ये प्रोसेसर है, इसकी क्लीन करके देख लेते हैं नंबर क्या है इसका। इसमें लगी हुई प्रोसेसर का नंबर है MT5832 KGIJ। इसकी अभी हम रीफ्लो करेंगे, अगर से ज़रूरत पड़ी तो हम बदल के भी चेक करेंगे। पहले हम रीफ्लो करके देख लेते हैं। रीफ्लो करने के लिए हम BGA पेस्ट का यूज़ करेंगे और इसे हीट करेंगे BGA मशीन पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास ये मशीन है जिससे हम हीट करके पहले चेक करेंगे क्या प्रोसेसर ड्राई सोल्ड तो नहीं है। ये मशीन से हीट करने के बाद क्या इसमें कोई सुधार मिलता है हमें या नहीं, वो देखना है। शुरू से बताता हूँ आपको। पहले सेटअप मेनू दबाना है बिकॉज हमें टेम्परेचर की सेटिंग करनी है। एंटर दबाएंगे, सेटिंग बटन में जाएंगे, यहाँ पर ये बटन है, टेम्परेचर सेटिंग में जाएंगे। इसके बाद हमें दूसरी प्रोफाइल सेट करनी है जो कि यहाँ पर मैजिक सोनी करके है, और इसके बाद एक और हमने सोनी की ही प्रोफाइल बना रखी है मैजिक S2 करके। यहाँ पर आप देख सकते हैं 280 डिग्री तक इसका टेम्परेचर है और काफ़ी ज़्यादा ड्राई होती है जो, उसके लिए भी हमने एक प्रोफाइल बना रखी है सोनी ड्राई सोल्डर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्रोफाइल हमने इसमें सेकंड्स बढ़ा दिए हैं। ओके, सो हम देख लेते हैं ये क्या ये प्रोफाइल में हीट करने के बाद क्या ये काम करता है या नहीं। हीट हमने 270 डिग्री तक की है। लेज़र बटन का यूज़ करेंगे। प्रोसेसर की बॉटम नोज़ल प्रोसेसर के नीचे है या नहीं देखने के लिए यहाँ पर अभी हम एडजस्ट कर लेंगे ताकि प्रोसेसर प्रॉपरली अलाइन हो जाए। ठीक है, ये टाइट कर लेंगे। सभी जो स्टैंड है स्टैंड के स्क्रू टाइट कर लेंगे। तो ये बॉटम नोज़ल तो हमने सेट कर लिया। अभी हम लेज़र लाइट बंद कर देंगे। अभी हमें टॉप नोज़ल सेट करना है। हमने प्रॉपर नोज़ल सिलेक्ट किया हुआ है, सिर्फ हमें अब इसे एग्जैक्टली प्रोसेसर के ऊपर रखना है। हीटिंग स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉटम नोज़ल और टॉप नोज़ल दोनों ही अपनी अपनी जगह पे सेट है। ओके, और डिस्टेंस बिटवीन बोर्ड और बॉटम नोज़ल आप देख सकते हैं इतना है, और टॉप नोज़ल भी इतनी डिस्टेंस में हमने रखा है। अभी सभी कुछ सही है, हमने सेटिंग कर दी है बोर्ड की। अभी हम बैक बटन दबाते हैं। सोनी ड्राई सोल्डर हमने यूज़ किया हुआ। ये प्रोफाइल मशीन के साथ आती नहीं है, हमने इसे बनाया है ड्राई सोल्डर वाली प्रोसेसर के लिए। तो यहाँ पर बैक बटन दबाते हैं। ठीक है, इसके बाद स्टार्ट बटन दबाते ही ये मशीन हीट देना स्टार्ट कर देगी 5 प्रोफाइल्स में। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हीट देना स्टार्ट हो गया है। और अब हम देखेंगे कि क्या ये प्रोसेसर को हीट कर लेने के बाद ये ठीक से फंक्शन करता है बोर्ड हमारा, या हमें प्रोसेसर रिप्लेस करनी पड़ेगी इसमें। मशीन ने अपना काम कर लिया है, तो हम अब बोर्ड को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब ब्लिंकिंग ज़्यादा हो रही है यहाँ पर, और अभी भी वही फॉल्ट है। सो अभी इसमें हमें प्रोसेसर रिप्लेस करनी है। तो इसका पूरा वीडियो हम अगले भाग में बताएंगे। इसकी प्रोसेसर रिवॉल्व करके हम बताएंगे आपको
ये प्रोसेसर है, रिप्लेस करके हम बताएंगे। रीबॉर्डिंग करनी होती है रिप्लेस करने के लिए, तो ये पूरा वीडियो आप मेरी यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, हमने वोल्टेज चेक करके बताया आपको, सॉफ्टवेयर कर चुके हैं ऑलरेडी, और आपको ये भी बता दिया हमने। इसके बाद भी सॉल्यूशन नहीं मिला, सेकंड पार्ट में देखेंगे, रिप्लेस करेंगे प्रोसेसर और चेक करेंगे कि इसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है।